नमस्कार, जय माता दी, जय श्याम। फ्रेंड्स, इलेक्ट्रॉनिक सर्विस सेंटर के एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज ये कीबोर्ड कैसियो CTX 700 हमारे पास रिपेयर के लिए आया था। कस्टमर ने एज़ यूजुअल, जैसा कि हम सभी कस्टमर से एक वीडियो मंगवाते हैं कस्टमर के प्रॉब्लम का, तो उन्होंने एक वीडियो हमें बनाकर भेजा था जिसमें उन्होंने दिखाया कि अडेप्टर जहाँ लगा रहे हैं वहाँ पर कोई लूज़ कनेक्शन है जिसकी वजह से कीबोर्ड नहीं ऑन हो रहा है। ठीक, तो हमने कस्टमर से कीबोर्ड अपने यहाँ मंगवा लिया। मंगवाने के बाद हमने सबसे पहले अडेप्टर चेक किया। अडेप्टर एकदम ओके था। अडेप्टर को पावर कनेक्टर में लगाया तो पावर कनेक्टर लूज़ था। हमने उसको कीबोर्ड को ओपन किया। ओपन करने का पूरा डिसेंबल करने के बाद उस कनेक्टर के पॉइंट को देखा तो कनेक्टर के पॉइंट जो है वो टूटे हुए थे। हमने उसमें नया कनेक्टर लगाया और जहाँ पर भी पॉइंट टूटे हुए थे उनको दोबारा स्क्रैच करके अच्छे से रीसोल्ड करके नया कनेक्टर उसमें फिट कर दिया। फिट करने के बाद कीबोर्ड को वापस पैक किया। पैक करने के बाद सारे फंक्शन चेक किए और कीबोर्ड को की सेक्शन को बजाकर चेक किया, रिदम सेक्शन को चेक किया। सब कुछ ओके होने के बाद कस्टमर को कीबोर्ड हैंडओवर कर दिया। अगर आपको भी अपने किसी भी इंस्ट्रूमेंट्स का रिपेयर का काम करवाना है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारे नंबर डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हैं। आप हमें गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं, यूट्यूब, फेसबुक, सब जगह आप हमें सर्च कर सकते हैं। आपको हमारी अवेलेबिलिटी मिल जाएगी। बाई अपॉइंटमेंट हमारे यहाँ पर आना होता है। 1 या 2 दिन पहले आपको हमें कॉल करके बताना होता है और अपने प्रॉब्लम का वीडियो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड करना होता है। अगर आप आउट ऑफ इंडिया से हैं तो बाई कुरियर आप हमें अपने इंस्ट्रूमेंट भिजवा सकते हैं। अगर लोकल दिल्ली से हैं तो आप हमारे हैंड टू हैंड आ सकते हैं। अगर इंस्ट्रूमेंट्स के कोई भी अगर आपको पार्ट्स, आईसीज वगैरह अगर मंगवानी है अपने यहाँ तो आप हमें बाई कुरियर आप हमारे यहाँ से मंगवा सकते हैं। सभी तरह के इंस्ट्रूमेंट्स के पार्ट्स हमारे यहाँ 99% अवेलेबल रहते हैं। कुछ पार्ट्स बाई ऑर्डर आते हैं, कस्टमर का ऑर्डर डलने के बाद आते हैं। तो आप ये वीडियो अगर पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऐसा ही प्यार बनाकर रखें। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। थैंक यू।